गाड़ी चलती, क्या बोलते हैं पुलिस गाड़ी की आवाज सुनो। ऐसा ट्रैक्टर होता है, मॉडल 242 एमसी होता है, लेकिन अब नया निकल गया है, वो गोल्ड रेड ट्रैक्टर है, वो पुराना मॉडल है। अभी 241 आता है, एक्सट्रेक्स आता है, रेड कलर का ट्रैक्टर होता है, जो एयर से ठंडा होता है, उसका इंजन पानी डालने की जरूरत नहीं होती उसके अंदर, तेल पी के घूम के चलता है। उसकी आवाज सुनो आप। ये एक्सीलेटर है, ये गियर है, ये सेल्फ स्टार्ट होएगा, कान तेज करके सुनना। बैटरी हो गई है, मौसम खराब है ना। इंजन गर्म हो गया, ठीक है ना। एक आवाज और सुनाऊंगा आपके सामने। गली में कुत्ते होते हैं, सही है कि नहीं है। एक गली कुत्ता जब दूसरे गली पहुंचता है, वो कहता है तू मेरे गली में क्यों आ गया। इस बात को लेकर दोनों की लड़ाई हो जाती है। क्या जाती है? अब देखो, एक गली का दूसरे गली में जा रहा है, लड़ाई होगी। स्कूल के हिसाब से दिखा। कैसा लगा? अच्छा लगा? ताली बजा दो।